अरे बाप रे, ये क्या हुआ। दरअसल दोस्तों, मेट्रो ट्रेन में एक कपल ट्रैवल कर रहे होते हैं। तभी लड़के को कंधे में जलन महसूस होती है और वो तुरंत हॉस्पिटल जाता है। डॉक्टर देखता है और हैरान रह जाता है। अब डॉक्टर इसका इलाज किस प्रकार करेंगे, आइए 3D एनिमेशन की मदद से समझते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कॉमेंट में लव यू पापा जरूर लिख दीजिएगा। तो सबसे पहले डॉक्टर एक केमिकल स्प्रे मारकर ऊपर की गंदगी को चाकू से काट देते हैं। फिर चीमटी से एक एक करके सभी कीड़ों को बाहर निकालते हैं। उसके बाद फोड़ों को फोड़कर मेबाद को भी बाहर निकाल देते हैं और एक आयुर्वेदिक दवाई लगा के पट्टी कर देते हैं। फिर लड़का एकदम ठीक हो जाता है।